नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल GT इलेक्ट्रिकल्स में। दोस्तों, आज हम एक पंखा कस्टमर का रिपेयर करेंगे। वो उसमें आवाज़ आ रही है दोस्तों, थोड़ा चलने पर धीरे धीरे स्लो करने पर बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। ओके दोस्तों, चलो देखते हैं क्या मिस्टेक है इसमें। देखिए दोस्तों, ये पंखा है क्यू कंपनी का। इस पंखे में आवाज़ आ रही है स्लो करने पे। देखिए दोस्तों, ये मैं बताता हूँ। देखिए दोस्तों, कैसी आवाज़ आ रही है इसमें। ये पंखे में आवाज़ आ रही है दोस्तों। इसको अब हम खोल कर देखेंगे दोस्तों। इस पंखे को अभी हम पूरी तरह खोल के देखेंगे किसकी आवाज़ है दोस्तों। ओके दोस्तों, इसको पंखे को मैं खोल लेता हूँ। देखिए दोस्तों, पहले पंखा खोलने से पहले इस कनेक्शन को पूरी तरह खोल लेना है, खोल के अलग कर लेना है और एक कैपेसिटर स्टैंड अलग करके निकाल लेना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने ये कनेक्शन खोल के अलग कर लिया है कैपेसिटर स्टैंड। अब इस पंखे को खोलने के लिए ये तीनों नट खोलेंगे दोस्तों, इसके एक एक करके स्क्रूड्राइवर की मदद से। देखिए दोस्तों, ये मैंने तीनों नट खोल लिए हैं। अब इसको पंखे को खोलेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये ऐसे करके निकल जाएगा। इसमें एक स्प्रिंग लगी हुई है दोस्तों, इसे निकाल लेंगे। देखिए दोस्तों, ये मैंने पंखे का नीचे का भाग खोल लिया है दोस्तों। इसकी बेरिंग जाम हो गई है दोस्तों। ये है इसका मैग्नेट, इसे निकाल दिया मैंने। और इसके ऊपर का टॉप अब निकालूंगा। इसमें जाम है, इसके लिए इसके ऑयल डाल के रखा है दोस्तों। थोड़ी देर में इसको निकालेंगे ठोक कर। देखिए दोस्तों, इस कूलर की मदद से मैंने ये बेरिंग निकाल ली है नीचे की। ओके दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये बेरिंग थी। इस बेरिंग का मैंने इस कवर निकाला। देखिए दोस्तों, ये बेरिंग में ग्रीस पूरी तरह से सूख चुका है। इसके वजह से ये बॉल बेरिंग आवाज़ कर रही थी। इसमें छोटे छोटे बॉल्स लगे होते हैं रिंग के साथ में, जो घूमते हैं ऐसे, उसके वजह से ये आवाज़ कर रही थी दोस्तों। ये देखिए, बेरिंग में पूरे तरह से ग्रीस सूख चुका है और इसकी वजह से बॉल बेरिंग आवाज़ कर रही थी। अब इसे दोस्तों हम साफ़ करेंगे पूरी तरह से और फिर इसमें ग्रीस वीस लगाकर फिर इसमें फिट करेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने ये उसके ऊपर का भाग भी निकाल लिया है, कवर पंखे का ठोक कर। ये है स्टेटर वाइंडिंग दोस्तों। थोड़े से पेपर इसमें झड़ चुके हैं, इसे देखेंगे हम, पहले चेक कर लेंगे, उसके बाद ही फिटिंग करेंगे। ये देखिए दोस्तों, इसकी बेरिंग, इस बेरिंग को भी हम निकाल कर देखेंगे, चेक करेंगे दोस्तों। ओके, देखिए दोस्तों, इस बेरिंग को भी हम इस पुलर की मदद से निकालेंगे दोस्तों। ये 2 नंबर की बेरिंग है और वो 1 नंबर की बेरिंग थी नीचे की। ओके दोस्तों, इसे मैं निकाल लेता हूँ। देखिए दोस्तों, ये बेरिंग को भी हमने खोल लिया है, निकाल दिया है। ये देखिए दोस्तों, इसे भी हम धोकर साफ़ करेंगे दोस्तों टारपिन में, और फिर इसमें ग्रीस भर के इसे लगाएंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये घासलेट है टारपिन, इसमें हम इसे डुबो देंगे बेरिंग को और थोड़ी देर में इसको साफ़ करेंगे दोस्तों। ओके, बिल्कुल पूरी तरह से साफ़ हो जाएगी ये। आप सोच रहे होंगे ये टारपिन इतना गंदा क्यों है, क्योंकि ये इसमें मैं बेरिंग धोते रहता हूँ, तो ये उसकी गंदगी है, निकलती रहती है इसी में। थोड़ा थोड़ा मैं फेंक देता हूँ इसको। देखिए दोस्तों, ये बेरिंग पूरी तरह से साफ़ हो चुकी है। ओके, पूरी क्लीन कर दी है मैंने बेरिंग। अब इसमें दोस्तों मैं दोनों तरफ ग्रीस भर के इसे फिटिंग करेंगे दोस्तों। सॉरी दोस्तों, मैं पूरा वीडियो नहीं दिखा पा रहा हूँ, क्योंकि मैं खुद ही काम कर रहा हूँ और मैंने मोबाइल हाथ में खुद ही पकड़ रखा है। ओके, देखिए दोस्तों, ये बेरिंग मैंने फिट कर दी है बॉडी में।
अब इसको हम फिट करेंगे इसमें स्टेटर इसका। ओके दोस्तों, उससे पहले हम स्टेटर को चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, ये स्टेटर की बॉडी थोड़ी शॉर्ट दिखा रही है दोस्तों। देखिए यहाँ से मैं जल रही है दोस्तों, यहाँ शॉर्ट है दोस्तों। इसकी वाइंडिंग हमें नहीं करानी पड़ेगी क्योंकि ये शॉर्ट दिखा रही है बॉडी इसको दोस्तों। ठीक है दोस्तों, जब इसकी वाइंडिंग पूरी नहीं हो जाएगी फिर इसके मैं वीडियो बनाऊंगा फिटिंग का। ओके दोस्तों, देखिए दोस्तों, यह हमारा स्टेटर बन के रेडी हो गया वाइंडिंग। ओके दोस्तों, अब इसे हम पंखे में फिट करेंगे इसकी बॉडी में। ये देखिए दोस्तों, इसमें ओके दोस्तों, देखिए दोस्तों, पहले इसके ऊपर की बॉडी लगाएंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने ये ऊपर की बॉडी फिट कर ली है। अब इसके नीचे की बॉडी लगाएंगे दोस्तों। उससे पहले इसमें ये मैग्नेट लगाएंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये मैग्नेट लगा दिया मैंने। अब यहाँ पर स्प्रिंग लगेगी दोस्तों इसकी। ये देखिए दोस्तों, स्प्रिंग लगा दी है मैंने। अब इसके नीचे की बॉडी फिट करेंगे ये। देखिए दोस्तों, ये नीचे की बॉडी मैंने फिट कर दी है। अब इसके 3 स्क्रू मैंने फिट किए हैं दोस्तों। इसे हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट करेंगे दोस्तों, ऐसे करके। ओके दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये पंखा मैंने फिट कर दिया है पूरी तरह। अब इसको हम इसका कैपेसिटर स्टैंड लगाएंगे दोस्तों यहाँ पर। उसके बाद ये वायर कनेक्शन करेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने ये कैपेसिटर स्टैंड फिट करके इसका कनेक्शन कर दिया है दोस्तों। अब इसे हम चेक करेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये पंखा हमारा रेडी हो चुका है। देखिए, ओके दोस्तों। ओके दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए दोस्तों।